أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. اس آیت سے ما قبل کی آیت میں اسی معنی مفہوم مضمون سے متعلق اسی کی وضاحت ہے. ساری کائنات کا خالق اور مالک رب رکھ والا, رب دیکھ بھال کرنے والا, ایک نظام پر بلا کسی فرق کے, بلا کسی کمی کے, بلا کسی خرابی کے جاری و ساری باقی رکھنے والی ذات جو کائنات چل رہی ہے. قدرت خداوندی اور اس کے کمال کا ذکر کر کے حکم ہوا تھا, لہذا اسی کو تسلیم کرو, اسی کو مانو, اسی کے سامنے سر جھکاؤ, اسی کا حکم مانو, ہر چیز اس کی ہے مانو, ہر کام وہی کرتا ہے یقین رکھو. دنیا میں دنیا والوں نے بیسیوں چیزوں کو فلاں وہ کرتے ہیں, فلاں وہ کرتے ہیں, فلاں وہ کرتے ہیں, فلاں وہ کرتے ہیں, کسی انسانوں کی طرف جوڑا, کسی انسان کی یاد میں کوئی خاص نشان بنا کر جوڑ دیا, کوئی پتھر کی شکل میں, کوئی مٹی کی شکل میں, کوئی تانبے پیتل کی شکل میں, کوئی سونے کی شکل میں, کوئی چاندی کی شکل میں, کوئی مٹی کے ڈھیر کی شکل میں, وغیرہ وغیرہ. پھر عقیدے میں بٹھا لیا, فلاں کمالات کی وجہ سے یہ اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں ہیں, یہ اللہ تعالیٰ کا بیٹا ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی نعوذ باللہ من ذالک کی بیوی ہے, یہ اللہ وغیرہ وغیرہ جیسی چیزیں. کائنات کی حد بندی کسی انسان کے مخلوق کے بس میں نہیں ہے. اتنی بڑی کائنات کا نظام چلانے والا ایک کیسے ہو سکتا ہے, لہذا اس میں کئی ایک شریک ہیں, وغیرہ وغیرہ کئی ایک چیزیں جو جگہ جگہ تفصیل کے ساتھ وضاحت کرتے ہوئے انسان کے فہم کو, فکر کو, عقل کو درست کرتے ہوئے حکم آتا ہے کہ فاعبدوہ, اسی کی عبادت کرو, اسی کی پرستش کرو, اسی کے سامنے سر جھکاؤ. ظاہری طور پر بھی, عقل کے لحاظ سے بھی, یقین کے اعتبار سے بھی. کیا اس طریقے سے سمجھانے کے بعد بھی غور و فکر کر کر تم نصیحت حاصل نہیں کرتے؟ اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آج کی اس آیت میں الیہ مرجعکم جمیعا, جو ان چیزوں کو مان کر اس حکم کی اتباع میں رہے یا نہ رہے, یعنی ہر نیک شخص بھی, بد شخص بھی, اقرار کرنے والا, انکار کرنے والا, عبادت کے تقاضوں کی تعمیل و تکمیل میں اپنی زندگی کو صرف کرنے والا یا اس کے خلاف میں کرنے والا, ایمان کی بنیادی چیزوں میں سے ہے پورے قرآن کا خلاصہ, جو یقین کیسے رکھنا ہے, جو چند الفاظ میں جمع کر کر آپ کو دیے ہیں, جو ایمان مفصل ہے. آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ والیوم الآخر والقدر والخیر شرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. یہ ایمان کے بنیادی چیزیں, عقیدے کے, ایمان
किस चीज़ का नाम है, अल्लाह के फरिश्ते किस चीज़ का नाम है, अल्लाह की किताबें किस चीज़ का नाम है, कैसे यकीन रखना, अल्लाह के रसूल कौन होते हैं, कैसे होते हैं, उनके बारे में किस तरह से यकीन रखना, फिर हर अच्छे बुरा जो कुछ तगैर तब्दीली कायनात किए इंसानों के साथ है, ये सब कुछ अल्लाह ही की तरफ से है, फिर मरने के बाद उठाया जाना, उस पर यकीन रखना, इस अकीदे को सुना थे, इसी पहलू की वजाहत है, इलैहि मर्जिउकुम जमीया, जमीया के लफ्ज़ से बताया, कोई एक भी एग्जम्प्टेड नहीं है, अलग नहीं है, छूटने वाला नहीं है, बचने वाला नहीं है, हर एक को जितने गुजरे हैं, जो मौजूद हैं, जो गुजर रहे हैं, जो आएंगे, रहेंगे, गुजरेंगे क़यामत के क़ायम होने तक, हर चीज़ हर एक को अपने रब के रूबरू मौजूद होना है, हाजिर होना है, हाजिर किया जाएगा। जब इतना समझ जाने के बाद खुद मामूली से मामूली बगैर लिखे पढ़े शख्स की अकल भी काम करेगी, क्यों हाजिर होना पड़ेगा, क्यों हाजिर किया जाएगा, तो जो हयात दिए, हयात के बखा के लिए जो नेमतों से लबरेज कर कर तेरे हवाले किए, उसमें तरीक़े इस्तेमाल, तरीक़े इस्तेफादे का कि ताकीद फरमाए थे, उसकी परवाह नहीं किया, सारी चीज़ें जो उसके साथ जोड़ दिए गए और जुड़ रही हैं या जुड़ेंगे, और ख़ुद उसका वजूद किसने क्यों किया, इसकी फिक्र क्यों नहीं किया, ये सवाल होगा। सवाल ये भी होगा कहाँ कहाँ से तेरे पास पैसा आया, यानी किस तरीक़े से आया, कहाँ कहाँ किस तरीक़े से, किस तरह तूने उसको खर्च किया, ये सवाल भी हर एक से होगा। तू अपनी ज़िंदगी का हर लम्हा, हर वक्त, हर घड़ी कैसे, किस तरीक़े से गुजारा, सवाल पूछे जाएंगे। तो इलैहि मर्जिउकुम जमीया, मुसलमानों से भी खिताब, गैर मुसलमानों से, हर हर इंसान से, तुम तमाम के तमाम को लौटना है, लौटाया जाएगा। इस वाक़े को एक से ज़ायद मरतबा साबिक में ज़िक्र करते गए हैं हम, एक मस्खरे टाइप का मिजाज का शख्स था पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में, हर ज़माने में होते हैं, हर जगह होते हैं, हर महल्ले में होते हैं, हर एक सूरत सुखा के खामोश बैठ के रहने वाला भी नहीं रहता, दर्जा बंदी है मिजाज के अंदर भी। ये मस्खरेपन में कितना आगे था, तो क्या मस्खरेपन, मस्खरापन करने वाले के पास अकल नहीं होती, तेरी अकल ज़्यादा छूती, शरारत करने को भी दिमाग होना, मस्खरा मजाकपन करने को भी शरारत होना, अकल होना, बुद्धू नहीं होता। पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम को रास्ते में देखकर पूछा, तो आप मूसा हैं ना, पैगंबर है, अल्लाह ताला से आप बात भी करते हैं सुना में, हाँ अल्लाह से कलाम होता है, आए मूसा मेरी एक दरख्वास्त है,
کے مرتبہ آپ ہم کلام ہو جائیں تو میرے بارے میں ذرا پوچھئے نا, میں جنتی ہوں یا دوزخی؟ آپ سنے خاموش بیٹھ گئے, خاطر میں نہیں لائے, دریافت میں نہیں کرے. پھر چند دنوں کے بعد پھر آمنا سامنا ہوا, وہ روکا, میں آپ سے ایک درخواست کیا تھا کہ آپ نے دریافت کیے؟ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نفی میں جواب دے کر میں نے نہیں کیا, آگے بڑھ گئے. مگر اس وقت پھر اس نے یاد دلایا, آپ ضرور پوچھئے نا, پھر بھی نہیں پوچھے. تین سے مرحلے میں مل کر پھر اس نے کہا تو پیغمبر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس شخص کے بارے میں پوچھ لیا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس سے کہہ دو تو دوزخی ہے, اس سے کہہ دو تو دوزخی ہے. جب وہ شخص پھر ملاقات کیا, پوچھا, تو پیغمبر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب دیا, میں نے پوچھا, اللہ تعالیٰ نے یوں کہا, تیرا نام دوزخیوں کی فہرست میں ہے. یہ سنتے ہی انتہائی خوشی کا مظاہرہ کرتے ہوئے خوب ناچنے لگا, اچھلنے لگا, کودنے لگا, حالانکہ رونے ڈرنے کا مقام تھا. پیغمبر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام حیران ہو کر اس سے پوچھے, کہے, ارے کمبخت, تو اس میں اچھل رہا, کود رہا, خوشی منا رہا. تو اس نے کہا, چاہے وہ جنت میں ڈالے چاہے دوزخ میں ڈالے, لیکن میں جو سمجھ رہا تھا اتنی بڑی کائنات اتنی سارے مخلوقات میں میرا حساب و کتاب بھی ہے یا نہیں, میرا نام بھی ہے وہاں پر, میرا نام اپنے میرے رب کو یاد ہے کیا, میری شناخت اور پہچان اس کے پاس ہے کیا؟ طریقِ عام زندگی میں قابل شمار لوگوں میں میرا رہائش نہیں, میں مسخرہ پن ایسی ویسی زندگی گزارتا ہوں, تو بس اللہ تعالیٰ کو میرا نام یاد ہے, اللہ تعالیٰ نے میرا نام بھی برابر محفوظ رکھے ہیں, بس یہ خوشی کی وجہ ہے. یہاں بھی یہ مضمون ایمان کے عقیدے کی اس کڑی کی وضاحت قرآن میں سب سے زیادہ ہے. الیہ مرجعکم جمیعا, کوئی ایک بھی چھوٹنے والا نہیں, ہر ایک کو تمہارے رب کے روبرو حاضر ہونا ہے, پیش ہونا ہے, ہر ایک کو. یہ جو ہم نے کہہ دیا نا, یہ جو کہہ دیا, کہہ جائیں گے تو قیامت قائم ہوگی, اٹھایا جائیں گا, تفاصیل کے ساتھ مضامین آئیں. خرابی بندے کے اندر یہی ہو رہی ہے, سستی کاہلی غفلت اسی میں ہو رہی ہے, نافرمانی بے اعتنائی اسی کی وجہ سے ہو رہی ہے. تو اسی کی اصلاح جب ہو جائے تو پھر رجوع اللہ بندہ ہو جائے گا. وعد اللہ حق, یہ جو وعدہ کر کے بتا رہے نا, یہ وعدہ بالکل حق ہے, سچ ہے, واقعی ہے. یقین مان کے چلو, اس یقین میں جتنی کمزوری ہوں گی, عمل میں کمزوری ہوں گی, اس یقین کا انکار پوری طرح کافر. معقول وجہ انسان اپنی عقل سے بھی پہچانے گا. پھر فرماتے انو یبدو الخلق, خلق مانے مخلوق, مخلوق مانے جتنے چیزیں موجودات ہیں, کائنات موجود ہو رہی ہیں, موجود ہیں, وجود میں ہیں, دکھنے والے, محسوس ہونے والے, سنے جانے والے, معلوم کیے جانے والے, ہر چیز.
हयात रखने वाली, हयात ना रखने वाली चीज़ें, जमादात वाली चीज़ें, नबातात वाली चीज़ें, ज़मीनी चीज़ें, ज़मीन के नीचे वाली चीज़ें, ज़मीन के ऊपर वाली, आसमान आसमान के ऊपर वाली चीज़ें, हर हर चीज़ को, सारी की सारी मखलूक को पैदा वही करता है ना। यह ताकत किसी में नहीं, हर चीज़ को ख़त्म भी वही करता है। याद है क्या माने, ख़त्म करने के बाद, मौत देने के बाद फिर उसको उठाना, जैसे वजूद बख्शा फिर ख़त्म किया, ख़त्म करने के बाद फिर उठाना दोबारा, ये अकीदा है वल वासी बाद अल मौत, मरने के बाद उठाया जाना। इसमें यकीन में कमी क्यों आ रही, पैदा कर दिया गया, कायनात का हिस्सा बना दिया गया, ज़िंदगी दे दी गई, ज़िंदगी की बका के लिए जो चीज़ें फराम कर दी गई, ज़िंदगी को बाकी भी रखा, निगरानी भी है, फिर ख़त्म भी करेगा, फिर उठाएगा, ये उठाना ज़रूरी है, तो फिर यकीन करने में कभी कहीं हुआ है। आपके ऊपर एक ने जुर्म किया, आप कुछ चाहते हैं कि ये जालिम को बदला मिलना, अल्लाह की याद की वजह से इताअत और फरमाबरदारी में आप लगे, वक़्त लगे, फिर इसका अजर मुझे मिलना, तो एक ज़रूरी चीज़ है उठाया जाना। ये क्यों किया जाएगा, लिए जजिया, तो अंग्रेजी में ये लिए फार क्या माना है, इन फेवर ऑफ यू, तुम्हारे लिए, तुम जैसे उसके लिए, तुमने जो किया उसके लिए, लिए जिया ले लेना, ताकि जजा दे, बदला दे, अच्छे का अच्छा, बुराई का बुरा। ईमान वालों को अच्छी जजा दे, और हमले साले करने वाले को बिलकिस्ती, अदल व इंसाफ के साथ, ज़री बराबर भी कमी नहीं, छोटी से छोटी नेकी हो के बड़ी, पूरा का पूरा अज्र दिया जाएगा। इनका हशर कैसा होगा, कुरान बड़ी तफसील से पेश करता है। कुरान में इसी वाक़े की, इसी चीज़ की वजह सबसे ज़्यादा, इसी चीज़ को ले दिया ले देना, जज़ान विफाक़ा सूरे आम में, ये नेक सारे बंदों को जो जमा किया जाएगा, बड़े इनायत और मेहरबानी, खुश व खर्रम के साथ फरिश्ते एजाज़ देते हुए आगे बढ़ाएंगे, उनकी हैबत पैदा होने वाली चीज़ को एक कम करेंगे। इर्जे इला रब्बिका राज़ियतन मर्ज़िया, बड़े खुशी खुशी के साथ आगे बढ़ो, तुमने अकीदा ईमान के इस पहलू पर पूरा यकीन रख कर, फिर करने के बावजूद भी दावा किए बगैर कहीं रद्द होने ना पाए हमारा अमल, और ये उम्मीद रखते हुए वाता फरमाएगा, मेहरबानी फरमाएगा, हिसाब किताब लेकर जो वादा किया है खिलाफ नहीं करेगा, आज वो पूरा हो गया। والذين كفروا जिन्होंने यकीन न रख कर कुफ्र नाफरमानी फिस्क फुजूर गुनाह जो जो किए, तौबा कर कर मौत से पहले इस रुख को इख्तियार नहीं किया, तो उनके लिए इंतहाए खौलता हुआ पानी, उनकी ज़ियाफ़त के लिए होगा, मजबूर होंगे पीने पर, जो पेट के अंदर के सारे आंतों को एक घूंट भी जाते ही टुकड़े टुकड़े कर देगा, मौत भी नहीं आएगी,
फिर दुरुस्त, फिर अमल चलता रहेगा, और उन नेकों के लिए तो हौज कौसर भी होगा वगैरह वगैरह। वाजाब नलीम, इनके दर्दनाक किस्म के अजाब होंगे, इनको भी पूरा पूरा बदला दिया जाएगा, जितना किए थे उतना, जरा भी ज्यादा नहीं, जरा भी ज्यादा नहीं। मैं इतना गुनाह करा था, इससे ज्यादा सजा क्यों, ज्यादा नहीं। बीमा कानू यकफुरून, ये अदल है, तुमने ऐसे अमल किए उसका बदला मिल रहा है। तो वह अल्लाह ताला, हमारा रब का बिज़ल्लाम लिलअबीद, अल्लाह का काम क्या ये भी बताए। यकीन करो कि तुम्हारा रब किसी के ऊपर जरी भी ज्यादती नहीं करता बंदों के ऊपर। हमारा गलमूना वलाकिन कानू अनफुसम यज़लिमून, हमने कहाँ ज्यादती किए, ना करते हैं, खुद बंदा कर ले रहा। तो तुम अपनी जिंदगी को मेहरबान वाली जिंदगी करना है, कर लो इंतजाम, तैयारी कर लो। जुल्म ज्यादती वाली तकलीफ और दुख भरी जिंदगी हमेशा के लिए इसमें ढलना चाहते हो तो नाफरमानी कर लो, इजाजत नहीं, नहीं करना हुक्म है, ये अल्लाह ताला की तरफ से। और फिर इन मजामीन को जानकर यकीन करने के बाद जब गुनाह करते हैं उसके साथ और सख्त होती है उनके लिए जो जानबूझ कर करते, जानने के बावजूद करते। हजरत वहाब बिन मुनब्बा रहमतुल्लाह अलैह ताबई हैं, रिवायतों में यहूदी थे, साबिका मुकद्दस किताबों के आलिम बाकमाल हैं, बीसों अहादीस वजाहत उनके जरिए से हैं, साबिका अख़वाम के वाक़ियात भी पहले ज़माने क़दीम में, यानी पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में की बातें, बैतुल मक़दिस में खंदीले लगती थी, या यूं कहो कि ट्यूबलाइट्स जलते थे तेल से, यानी खंदीले चिरा में कोई 1,000 खंदीले, कोहे तूर के पास मखसूस वक़्त के ऊपर एक ऊँट के जैसी शक्ल की एक चीज़ रहती थी, उसमें वो खंदील में जलने के लिए तेल होता था, खाली वहाँ से तेल को लाना, फिर दुनिया की आग से उसको रोशन नहीं करते थे, एक तरीक़ा था। पैगंबर हारून अलैहिस्सलाम के 2 फर्जंद थे, वो वहाँ से तेल को लाने की जिम्मेदारी उनके लिए थी, लाने रख देने के बाद वो कैसे मुंतकिल होता था, उसमें जलते थे लाइटें। उस रिवायत के मुताबिक मुफस्सिरीन ने इसकी वजाहत भी बड़ी तवील रिवायत को जिक्र किया है। एक मरतबा इन दोनों ने, जो पैगंबर हारून अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं, 2 बच्चे, इस आग से वो आग को रोशन करे, ऐसा होता नहीं था, ऐसा करते नहीं थे, इनको करने की ज़रूरत नहीं थी, यानी बे एहतियाती करे, कोई गुनाह नहीं किए, शरारत का इरादा नहीं, पूरे एहतियात वाला पहलू इख्तियार नहीं किए, लेकिन वही वजह बन गई आग इनको लग कर इनके मर जाने की। पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम तो अल्लाह से हम कलाम भी होते थे, अल्लाह से अर्ज किए, मेरे ख़ानदान के अफराद जो खालिस तेरे मुकद्दस घर की खिदमत गुजार, जो मामूली ख़ता हुई इसके ऊपर इनको इतनी बड़ी सज़ा, तो अल्लाह ने फरमाया इसीलिए इनको सज़ा दे दी गई
ये खानदान नबूवत के अफराद, हकीकत वही वगैरह सारे चीज़ों से ज़्यादा वक्फियत रखने वाले, एहतियात इनको और ज़्यादा बरतना था। ये छोटी खता बड़ी गलती के हुक्म में इनके हिसाब में हो गई, इसलिए सजा इनको सख्त है। इस जैसा मफहूम इस उम्मत के लोगों के लिए भी सूरह अहज़ाब में या निसा नबी लस्तुन्ना का अहद मिन निसाई, ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़ी हुई बीवियों, तुम्हारा जोड़ और राबिता जो पैगंबर से हो गया, खानदान नबूवत से हो गया, लस्तुन्ना का अहद मिन निसाई, अब तुम इस दुनिया की आम औरतों के जैसे मकाम व मरतबे में नहीं रही, तुम्हारा मकाम दर्जा ऊंचा हो गया। अगर वो बिलफर्ज तुमसे कोई गलती हुई तो आम लोगों की गलती से कई गुना इजाफा उसमें तुमको अजाब मिलेगा, बहुत बहुत ज़्यादा एहतियात करना पड़ेगा। तो ये क़ैद खुदाबंदी तो मुसल्लम है। अब वाक़ियात की शक्ल में कदीम वगैरह की वो कई चीज़ें अलग हैं, वो अलग बात है। लिहाजा इस अकीदे को रखो। अगली आयत में है फिर अल्लाह ताला ने ये जो निज़ाम फलकियात का, ज़मीन की गर्दिश का, ये अल्लाह की कुदरत के पर इस मज़मून से, फलकियात मज़मून से जो जुड़ा हुआ है उसके माहिरीन तर्जुमा तो एक मिनट की बात है, हकायक उसके सैकड़ों सैकड़ों सफ़ात पर मुश्तमिल हैं। जब इतनी हकीकत से वाकिफ है, उसी हकीकत के नतीजे में आप सेटेलाइट भी छोड़ रहे हैं, परवाज भी कर रहे हैं, फलाम भी कर रहे हैं। कल के अखबार की न्यूज़ के मुताबिक अब हम एक और तजुर्बा करने जा रहे हैं, आसमान और ज़मीन के बीच में जो खला है उस खला में आग जलाने वाले हैं। ये ज़मीन के ऊपर आग जलाने पर जो कैफियत होती है उसकी पूरी साइंसी तहकीक हमने किया। फिजा में, खला में जो हवा का दबाव उस कदर तेज़ नहीं रहता, वहाँ पर आग जलाने पर उसकी कैफियत कैसे होती, किस तरीके से होती, अब उसको नापने तोलने हकीकत मालूम करने के लिए हम इसी महीने में कोशिश कर रहे हैं। ये न्यूज़ है अखबार की। इंसानों की बड़ी जमात दुनिया भर से ये फलकियात सारी चीज़ों की तहकीक में लगी हुई है, उसी को इस आयत में, अब आने वाली आयत में जिक्र किए गए हैं, चाँद का, सूरज का, तारों का, फुलां का, फुलां का, और इसी के तहत वो तहकीकात भी हैं, उसी के तहत दुनिया के अंदर रद्दबदल भी है जिसको आप तरक्की का नाम दे रहे हैं। अल्लाह ने फरमाया अब गौर करो, सिर्फ गौर करना अल्लाह की तरफ, माँ खलक अल्लाह ज़ालिका इल्ला बिलहक़, यूँ ही बेकार ने पैदा की गई कोई चीज़, हर चीज़ एक मतलब के लिए, मकसद के लिए, गरज के लिए। तो फिर इंसान का वजूद एक गरज के लिए, मकसद के लिए, इसकी तफसील अगली आत्म कल आएंगे। सुभान अल्लाह।